क्या आपको हर चेंज ऑफ सीज़न में एलर्जिक कफ हो जाता है? सर्दी से गर्मी हो या गर्मी से सर्दी हो, आपका गला पकड़ा जाता है और आपको एक तरह की सूखी खांसी डेवलप हो जाती है, किस तरह के एलर्जिक सिम्टम्स डेवलप हो जाते हैं। ऐसे केसेस के अंदर होम्योपैथिक मेडिसिन से इस तरह के एलर्जिक कफ को तो ट्रीट किया ही जाता है, बट इस टेंडेंसी को जो ये बार बार आपको हो रही है, इसको भी ट्रीट किया जाता है। आपका इम्यून सिस्टम कुछ पोलन से या कुछ चेंज ऑफ सीजन से सेंसिटिव होता है और हमारी दवाइयों से इस सेंसिटिविटी को ट्रीट किया जाता है और इस तरह से आपके एलर्जिक सिम्टम्स ख़त्म किए जा सकते हैं।